Hi guys. Hi, good evening everyone. हेलो, कैसे हो सब लोग? हाय एवरीवन, वेलकम टू द सेशन. एंड दिस इज जेनेसिस बैच फॉर योर कैट स्नैप सीमैट एंड मैट ऑल प्रिपरेशन, राइट? पर्टिकुलरली फॉर कैट 2022 एंड आईपी मैट एस्पायरेंट्स. So yes, let's continue building our IQ. Yes, are you all ready for some new puzzles? आज के सेशन में हम कुछ पजल लेंगे. एकदम नया पजल है, कुछ अलग पजल है जो किसी ने सॉल्व नहीं किया होगा. इनफैक्ट दैट इज गोइंग टू टेस्ट योर IQ एक्चुअली. सो आर यू ऑल रेडी टू टेस्ट, गेट योर IQ टेस्टेड गाइस? कुछ एक इंटरेस्टिंग पजल लेने वाले हैं आज. यस, सो लेट मी शेयर द पीपीटी विदाउट एनी फर्दर डिले सो दैट वी कैन गेट गोइंग गाइस. राइट, प्लीज इन्फॉर्म ऑल योर फ्रेंड्स टू ज्वाइन अस क्विकली. हेलो, हाय गाइस. राइट, तो आज के सेशन में हम क्या क्या करेंगे? ऑफ कोर्स विल स्टार्ट विद द पजल, देन विल टेक अप द बेसिक्स ऑफ फैमिली ट्री एंड ब्लड रिलेशन. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन लेंगे फैमिली ट्री ब्लड रिलेशन का, क्योंकि उसका भी केस लेट आपका कैट में आ सकता है या फिर सिंगुलर क्वेश्चंस दूसरे एग्जाम में आते ही है. एंड ऑफ कोर्स विल टेक अप सम अरेंजमेंट बेस्ड पजल एंड देन अ डेटा इंटरप्रिटेशन पजल. सो दैट्स द एजेंडा फॉर द सेशन. All those who are new to Genesis batch, who are coming across my session for the first time, here is my Telegram group link. मैंने पिंग किया हुआ है, जल्दी से ग्रुप को ज्वाइन कर लो. Yes, sure. So here comes the PPT. Hello. Yeah, first thing first, note down the code, shorten in case if you are unaware of this master code and the group for which I have pinned the Telegram link. Right, and my new batch for CAT 2022 has just started. So if you are preparing for 22 or 23, take the plus or iconic subscription today using the code shorten, okay, and join me. Apart from that, yeah, this is a bit about myself in case if you are not aware of. So guys, here is that secret society meeting puzzle. Come on, chalo. Let's see. Kitne log iska answer kar pa rahe hai? Everyone, so try for this puzzle. This is the first slide. In fact, go through the puzzle first and try to understand. So here is a conversation between a father and the daughter. Adarsh, आज आपने IPMAT का mock test दिया, question हो जाते हैं, but set में 8 मिनट लगता है. It's okay, Adarsh. तुम्हारा IPMAT exam कल तो नहीं है ना? Next month भी नहीं है. So give yourself time. Hi, Novita.
So Dr. Philip asked his daughter, Lisa, what's dominant fifth? Lisa blushed and replied, just a secret society. I'm one of its vice president and the society members are meeting tonight, right? Said the father confidently. Yes, but how did you come to know? Asked Lisa. Dr. Philip handed out a note to Lisa that belonged to her and said, you left this note on the table. That's no way to keep secret. The note read, dominant fifth, and then something like this. How did Dr. Philip could crack the code? So guys, आपको अभी डॉक्टर फिलिप बन जाना है और आपको बताना है कि डॉक्टर फिलिप ने कैसे ये पता किया कि आज शाम को उनकी सीक्रेट मीटिंग है. Yep. Let's see. Rizam ensin vi otimil shesht toi. तो आपको इसको डिकोड करना है. ऐसे करने से नहीं चलेगा. ऐसे स्माइली रख दिया गया सर, कैसे करेंगे बताओ. उससे थोड़ी ना, आपको सोचना पड़ेगा. व्हाट इज द लॉजिक? यस एवरीवन, ट्राई फॉर दिस. Come on guys, any idea? How did Dr. Philip figure out this thing about the meeting? Come on. Absolutely correct, Kanchi. Absolutely correct. Guys, Kanchi is correct. KAA. गाइज देखो यहाँ पे बहुत हिंट्स दिए. डोमिनेंट फिफ्थ वो भी एक हिंट है जो आपको पकड़ना चाहिए था, राइट? सो उससे आपको पता चल जाना चाहिए कि यहाँ पे कुछ तो है. तो यहाँ पे गाइज हर एक का फिफ्थ लेटर लेते जाओ वर्ड का, ठीक है? जस्ट कीप टेकिंग द फिफ्थ लेटर ऑफ ईच वर्ड एंड देन कंटिन्यू इट टिल यू गेट अ मीनिंगफुल वर्ड, ठीक है? क्योंकि ये आई ले लिया, फिर उसके बाद यहाँ पे 1, 2, 3, 4 एंड 5 विल बी एन, तो मैंने एन रख दिया. फिर से 1, 2, 3, 4 एंड 5 विल बी द, सो टी रख दिया, दिस टी. सो देन 1, 2, 3, 4, 5, सो इट विल बी एच एंड साइंस ऑफ फोर्थ मीटिंग इन द इवनिंग. ऐसा बन जाएगा. क्या ये समझ में आया दोस्तों? है ना? सो I to detail is what you required. Clue puzzle में ही था. Dominant fifth society का नाम ही रखा है, right? हाँ. So yeah, this is what you need to do, guys. When you are solving the data interpretation or LR puzzle of CAT, the clues will be lying in the caselet itself. कहीं ना कहीं clue हो गए. Are you able to observe that? So that is what you need to check. That is what you need to learn. Right? Neend khul gayi. Maine isliye ye puzzle design kiya. Aap Google karo ye puzzle mil jaye to mujhe batao. Theek hai? Nahi milega. Right? So guys, anyways, chalo. Let's go ahead with the next set and let's start with the session. But before that, just want to quickly tell you that keep attending this daily life.
स्नेहा, उसमें जो आपको स्ट्रीम दे रखी थी ना, उसका हर एक का फिफ्थ लेटर लेना था। आप एक बार वापस वीडियो देख लेना स्नेहा, समझ में आ जाएगा। नहीं तो उसके लिए टाइम पे ज्वाइन कर लो स्नेहा, राइट? और यू कैन ऑलवेज वॉच द वीडियो वंस अगेन, ठीक है? चलो एनीवेज, अभी वापस आ जाते हैं। सर आई एम अपियरिंग इन 2021, सो हाउ कैन आई क्विकली गो थ्रू? नोबिता, क्विकली कुछ नहीं होता है, ध्यान रखना। आप क्विकली करने जाओगे उससे सिर्फ आपका माइंड जो है ना वो स्पॉइल होगा। यू विल बी जस्ट टॉर्चरिंग योर माइंड अगर आप कोई भी चीज जो नेचुरल स्पीड उससे ज्यादा करने जाओगे। तो रिमेंबर दिस थिंग, देर इज नो शॉर्टकट। हाँ, काफी लोग कहते हैं कि कैट 1 महीने में क्रैक हो सकती है, कुछ लोगों ने करी भी है, बहुत वीडियोस में मिल जाएंगे। 75 डेज में क्रैक, 74 डेज में क्रैक, 73 डेज में क्रैक, क्रैक कैट। तो मतलब अभी तो एक फैशन सा बन चुका है, हर रोज मैं उठता हूँ यूट्यूब पे एक वीडियो देखता है, 75 डेज स्ट्रेटेजी टू क्रैक कैट। फिर 2 दिन बाद 70 डेज, 5 डेज बाद 70 डेज स्ट्रेटेजी टू क्रैक कैट। और स्टूडेंट्स भी मतलब मधुमक्खी की तरह वो वीडियो पे चिपक जाते हैं। बट ऐसे ऐसे नहीं होता है, अगर आपका प्रिपरेशन है तभी आप कर सकते हो, ठीक है? अब प्लस क्या, डबल प्लस ले लो उससे नहीं होता है। अच्छा, कौन होते हैं वो लोग जो 1 महीने 1.5 महीने में क्रैक करते हैं? यू नो एवरी ईयर आई कम अक्रॉस वन और टू स्टूडेंट्स, अक्टूबर में प्रिपरेशन शुरू करते हैं एंड नवंबर में कैट देते हैं एंड जैन में जब रिजल्ट आता है तो उनके स्कोर कार्ड में 95+ परसेंटाइल होता है। एवरी ईयर आई कम अक्रॉस वन और टू सच स्टूडेंट्स। अब ये कौन होते हैं, तो व्हेन आई डिग अप देयर हिस्ट्री ना, तो पता चलता है कि 7th स्टैंडर्ड में उन्होंने स्कूल लेवल ओलंपियाड जीता था, 8th स्टैंडर्ड में उन्होंने कुछ स्टेट लेवल ओलंपियाड जीता था, या फिर एनटीएससी एग्जाम में स्कॉलर थे। कुछ ना कुछ उनकी हिस्ट्री पता चलेगी। दे हैव बीन बेसिकली लॉजिकल इन नेचर, दे हैव बीन प्रैक्टिसिंग दिस थिंग्स इनडायरेक्टली सिंस देयर चाइल्डहुड, राइट? वेरी वेल रेड पीपल, रेगुलर रीडिंग हैबिट। तो ये सारी चीजें कुछ क्वालिटी होती है, तब जाके आप 1 आध महीने में उसको क्रैक कर देते हो। बाकी एक एवरेज स्टूडेंट के लिए टाइम लगता है आपको, और आपको वो टाइम अपने आप को देना चाहिए। अभी क्लियर? श्योर। सो या गाइस, कीप अटेंडिंग दिस सेशन। 7:00 बजे हमारा रिमाइंडर का सेशन है। नहीं ऐसा कुछ नहीं है आयन, ऐसा कुछ नहीं है। आईआईटीज में मैंने काफी डम्बू देखे हुए हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है कि आईआईटी है मतलब अच्छा ही है, ठीक है? तो वो रट्टू पोपट भी होते हैं कुछ लोग, बट क्या JEE एग्जाम काफी अच्छा है तो कम मिल जाएंगे, बट स्टिल आई सी। तो लॉजिक इज या दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी कि दिस विल बी वेरी वन और टू एक्सेप्शंस, मोस्टली उनका लॉजिक अच्छा होता है। सो गाइस, अब हम बात करते हैं फैमिली ट्री ब्लड रिलेशन की, ठीक है? फैमिली ट्री एंड ब्लड रिलेशन, तो ये टॉपिक को सॉल्व कैसे करेंगे? तो मैं आपको एक बेसिक आइडिया दे देता हूं कि वॉट एवर एग्जाम यू टेक, वेदर यू आर प्रिपेयरिंग फॉर कैट एंड अदर एमबीए एंट्रेंस एग्जाम और आईपी मैट एंड अदर बीबीए एंट्रेंस एग्जाम। आईपी मैट में इंदौर में एलआर नहीं आता है, लेकिन रोहतक, जेआईपी मैट ये सब में आता है। तो वॉट एवर ब्लड रिलेशन क्वेश्चन आर बींग आस्क ओवर देयर, दे आर मेनली ऑफ टू और थ्री जनरेशन, वेरी रेयरली यू विल फाइंड क्वेश्चन ऑफ 4 जनरेशन। मोस्टली 3 जनरेशन के होते हैं, वेर यू नो योर ग्रैंड पेरेंट्स आर पार्ट ऑफ योर फर्स्ट जनरेशन इन योर फैमिली, देन योर पेरेंट्स अंकल आंट ऑल ऑफ दिस आर पार्ट ऑफ सेकेंड जनरेशन, देन यू योर सिबलिंग्स योर कजिन्स ऑल ऑफ दिस आर पार्ट ऑफ थर्ड जनरेशन। सो यू विल हैव टू मेक अ फैमिली ट्री, ठीक है, फॉर दिस जनरेशन्स, राइट? जेनेसिस नहीं, सैटरडे संडे जेनेसिस का कोई सेशन नहीं होगा। जेनेसिस विल बी ओनली फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे। सैटरडे संडे आपको रिलैक्स करना है ताकि आप मंडे वापस तैयार होके अच्छे से आ जाओ, और उससे ज्यादा आपको करने की जरूरत भी नहीं है। यू विल हैव योर ग्रेजुएशन टू फोकस ऑन और दी अदर स्टडीज टू फोकस ऑन, सो वर्क ऑन दैट, ठीक है? अच्छा, एक और चीज बता देता हूँ फॉर कैट 2021 एस्पायरेंट्स। आज मैंने रात को एक सेशन रखा है 9:30 PM टुनाइट गाइस, एंड दिस सेशन विल बी अबाउट ऑल द टॉपिक्स ऑफ कैट। तो इवन 22 स्टूडेंट्स कैन अटेंड दिस। तो एक शीट में आपके साथ में शेयर करूंगा जिसमें आपको चेकलिस्ट मिल जाएगा कि क्या मैंने ये सारे टॉपिक्स कर लिए हैं, राइट? सो दिस इज व्हाट विल क्विकली डिस्कस, इट विल बी काइंड ऑफ अ चेकलिस्ट, राइट? सो प्लीज बी देयर टुनाइट एट 9:30 PM ऑन यूट्यूब। अभी क्लियर? ओके,
So guys, QA and LRDI, of course, QA and LRDI, right? Similarly, थोड़ा सा VARC भी कर दूंगा, मतलब VARC का भी portion तो include किया हुआ है मैंने. So it's a simple checklist के भी इतने topic मेरे हुए होने चाहिए, right? Fine. Now let's understand how to tackle this question. So you can make a family tree. Now how to make a family tree, guys? So right, family tree के लिए आपको ये सिंबल यूज करने होंगे. मेल को हम बॉक्स से इंडिकेट करेंगे, फीमेल को हम सर्कल से इंडिकेट करेंगे. स्पाउस रिलेशन है तो दो लाइन से कनेक्ट करो, सिबलिंग रिलेशन है तो सिंगल लाइन से कनेक्ट करो, सन या डॉटर है तो ऐसे ब्रांच निकालो, एंड सो ऑन सो फोर्थ. सो वी विल यूज दिस काइंड ऑफ सिंबल. फॉर एग्जाम्पल, ए इज हस्बैंड ऑफ बी, तो आप ऐसे रिप्रेजेंट कर दो. देन सी इज डॉटर ऑफ बी, तो ऐसे रख दो. एंड सी इज ऑल्सो सिस्टर ऑफ डी, तो मतलब सी एंड डी आर चिल्ड्रन ऑफ सेम पेरेंट्स. ठीक है, सिस्टर मतलब रियल सिस्टर ही होती है जब तक कजिन सिस्टर मेंशन ना किया हो, राइट? तो नाउ फर्दर, ई इज अंकल ऑफ डी, ई इज अंकल ऑफ डी, तो ई कैन बी मैटरनल अंकल, मतलब मदर का ब्रदर हो सकता है, या पैटर्नल अंकल भी हो सकता है, राइट? ओके, अब यहां पे एक कंफ्यूजन ये आ सकता है कि सर ऐसा भी तो हो सकता है ना कि मदर की सिस्टर का हस्बैंड अगर ले लिया तो वो भी तो अंकल हो गया मेरा. Yes, वो भी अंकल होगा, बट वो आपको समझना पड़ेगा कि क्या फैमिली ट्री में इतने सारे रिलेशन है, या फिर फादर की सिस्टर का हस्बैंड है तो वो भी तो अंकल हो गया ना डी का. तो हमें ये चेक करना पड़ेगा कि क्या डेटा दिया हुआ है, एंड बेस्ड ऑन दैट यू विल मेक द इंटरप्रिटेशंस. आर वी क्लियर विद दिस एवरीवन? हाँ, फाइन, चलो. सो लेट्स ट्राई टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. It's a simple question to begin with. Let me create the poll. You give a try. Kunika, poll kisko kehte hai yahan pe? To kuch bhi option chat box mein mat dalo. Right. Okay. So guys, let's understand how to solve this question. The answer will be option C. Rupesh introduces Poonam as the daughter of the only son of his father's wife. Rupesh introduces Poonam as the daughter of the only son of his father's wife. So ye Rupesh hai. उसके फादर की वाइफ मतलब रुपेश की क्या हो गई? मदर हो गई. डू यू ऑल अग्री विद दिस? ठीक है, रुपेश की मदर हो गई, रुपेश फादर्स वाइफ, और उसका एक लौता लड़का मतलब रुपेश खुद हो गया. सो रुपेश इंट्रोड्यूसेस पूनम एज द डॉटर ऑफ द ओनली सन ऑफ हिज फादर्स वाइफ. तो कैन आई से वो जो बंदी है वो रुपेश की डॉटर होगी. रुपेश इज रिफरिंग टू हर डॉटर. सो दिस इज हाउ यू कैन ड्रॉ द डायग्राम. अभी क्लियर? Yes. Okay, chalo, let's take one more.
Okay, sure. So very few students have got it right, guys. So now the answer over here will be cousin. ठीक है? So let's understand why so. So introducing a boy, introducing a girl, a boy say, she is the daughter of the mother of the daughter of my aunt. अब यहाँ पर ध्यान से सुनो. डॉटर ऑफ माई आंट मतलब मेरी क्या हो गई, कजिन हो गई, कजिन सिस्टर हो गई. एंड शी इज द डॉटर ऑफ द मदर ऑफ द डॉटर ऑफ माई आंट. ठीक है, तो मतलब मेरे कजिन की मदर की डॉटर, तो मेरी तो कजिन ही होगी ना. डू यू अग्री विद दिस? इजंट दैट वेरी सिंपल गाइस? क्या ये सबको समझ में आ रहा है? सी फैमिली ट्री में मैंने एक चीज देखी है, कुछ स्टूडेंट्स को बहुत दिक्कत होती है एंड कुछ स्टूडेंट्स फटाफट कर लेते हैं. सो दैट्स परफेक्टली फाइन. दोज हु आर फाइंडिंग इट डिफिकल्ट, यू कैन अंडरस्टैंड इन अ स्टेप बाय स्टेप मैनर. अगर नहीं समझ में आ रहा है तो मुझे बताओ, तो मैं डायग्राम ड्रॉ कर लेता हूं. ठीक है, सबको समझ में आया है तो एक बार यस लिख दो, और नहीं समझ में आया तो नो लिख दो, क्योंकि ये थोड़ा स्ट्रेट क्वेश्चन था. ओके, फ्यू स्टूडेंट डिंग गेट दैट, तो फाइन फाइन, नो वरीज. लेट मी क्विकली ड्रॉ द डायग्राम. She is the daughter of the mother of the daughter of my aunt. Guys, just एक चीज याद ध्यान में रखना, जब भी ऑफ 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 होता है ना सेंटेंस में, यू विल स्टार्ट फ्रॉम द एंड. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, आई एम अ बॉय एंड माई आंट कैन बी एनी वन. इट कैन बी सिस्टर ऑफ माई फादर और इट कैन बी सिस्टर ऑफ माई मदर. सपोज यहां पे मैं मदर की सिस्टर ले लेता हूं, तो मेरी आंट हो गई. शी इज डॉटर ऑफ माई आंट, तो मेरे आंट की डॉटर है वो. सॉरी, शी इज द डॉटर ऑफ द मदर ऑफ द डॉटर ऑफ माई आंट. सो ये डॉटर ऑफ माई आंट मतलब ये डॉटर आ गई. नाउ मदर ऑफ दिस वन, तो ये वापस ये ले सकते हैं. एंड फर्दर उसकी डॉटर, तो चाहे ये डॉटर है चाहे कोई और डॉटर है, बट मेरी तो क्या हो जाएगी, वो कजिन ही हो जाएगी ना. राइट तो अभी ये क्लियर होना चाहिए. सो आंसर हैज टू बी कजिन. राइट, नाउ प्लीज ट्राई फॉर दिस, दिस इज जस्ट वन क्वेश्चन. ठीक है, ठीक है, आई विल एक्सप्लेन मानसी, नो वरीज, ट्राई करो. नहीं समझ में आया तो मैं तो हुई. हाँ चलो, लेट्स अंडरस्टैंड. सो गाइज, इन दिस टाइप अ सिंबल इज यूज्ड टू डिनोट अ रिलेशनशिप बिटवीन टू पर्सन. सो सिंबल नीड टू बी डिकोडेड एंड सोल्यूशन इज टू बी फाउंड. कंसिडर द फॉलोइंग एग्जाम्पल. तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल आपको दिया है, फिर ये क्वेश्चन है. राइट, सो जस्ट अ सेकेंड. हाँ, जस्ट गिव मी अ सेकेंड. ओके, देन आई एक्सप्लेन, बिकॉज देयर इज अ माइनर करेक्शन ओवर हियर.
लेट्स गो अहेड। नहीं, चिरा यहां पे कहां लिखा है कैट का क्वेश्चन ऐसा? दिस इज जस्ट अ प्रैक्टिस क्वेश्चन। आई मीन यू डोंट स्टार्ट विद डायरेक्टली विद द कैट क्वेश्चन, राइट? दिस आर द बिल्डिंग ब्लॉक्स एक्चुअली। सो गाइस, प्लस मींस यू, प्लस वी मींस यू इज ब्रदर ऑफ वी। कैन वी कमेंट एनीथिंग अबाउट जेंडर ऑफ वी बेस्ड ऑन द स्टेटमेंट? नो, यू इज ब्रदर ऑफ वी, तो वी कैन बी ब्रदर ऑफ यू और इट कैन बी सिस्टर ऑफ यू। सिमिलरली डब्ल्यू माइनस एक्स मीन्स डब्ल्यू इज द फादर ऑफ एस, एक्स सॉरी, ठीक है, डब्ल्यू इज द फादर ऑफ एक्स। तो मतलब यहां पे एक्स कैन बी सन ऑफ डब्ल्यू, कैन बी डॉटर ऑफ डब्ल्यू एंड सो ऑन सो फोर्थ। सो विच ऑफ द फॉलोइंग मीन्स दैट एन इज मदर ऑफ ओ, एन इज मदर ऑफ ओ। तो यहां पे प्लस क्या लिखा है? राइट, ओके, हाँ करेक्ट। लुक एट दिस स्टेटमेंट, वाई इंटू जेड, मतलब दिस सेकंड पर्सन जेड इज मदर ऑफ वाई। तो कहना से हमें मदर चाहिए यहां पे, तो सीधा सीधा आपको सीधा मिल रहा है ना, ओ इंटू एन, ओ इंटू एन, ठीक है। सो एन इज मदर ऑफ ओ। क्या बी सर्च फॉर ओ एक्स एन क्या लिख रहे हो भाई तुषार? एन इज मदर ऑफ ओ, सिंपल है ना, राइट? सो दिस वाज अ स्ट्रेट क्वेश्चन, सिर्फ आपको कंफ्यूज किया गया था, आपको सिर्फ ये कोड डिकोड करने थे, करेक्ट? ओके श्योर। सो बिफोर वी गो अहेड, जस्ट वॉन्ट टू क्विकली टेल यू अबाउट दिस प्लस सब्सक्रिप्शन प्राइसिंग। सो हियर आर द प्राइसिंग प्लान फॉर योर क्विक रेफरेंस, वेन एवर यू गो फॉर दैट, डू नॉट फॉरगेट टू यूज दिस कोड, ठीक है, राइट? एंड दिस आर द प्राइसिंग प्लान फॉर आइकनिक सब्सक्रिप्शन, एंड यू नो वॉट बेनिफिट्स यू एंजॉय वेन यू गो फॉर प्लस और आइकनिक, राइट? सो या, लेट्स ट्राई फॉर दिस केस लेट। नाउ दिस इज अ गुड केस लेट। सो एवरी वन टेक 3 मिनट्स टाइम टू अरेंज द डेटा, मेक अ टेबल एंड देन विल सॉल्व दिस। फर्स्ट आई क्रिएट द पोल्स एंड देन वी विल डिस्कस द आंसर्स। तो पहले आप ट्राई करो, एंड दिस इज वॉट यू नीड टू कीप डूइंग एवरी डे, कीप प्रैक्टिसिंग। आर यू ऑल रेडी? हैव यू ऑल गॉन थ्रू दिस एवरीवन? क्या आप सबने डेटा पढ़ लिया है? सी, यहां पे क्लियरली मेंशन किया, अलीशा सिंगल लिव्स ऑन फोर्थ फ्लोर, द एक्टर स्टेज 4 फ्लोर्स अबव विराट अ स्पोर्ट्समैन, सचिन स्टेज 3 फ्लोर बिलो रोशन, ठीक है, द लॉयर एंड द पॉलिटिशियंस आर सेपरेटेड बाय द मैक्सिमम पॉसिबल फ्लोर्स, राइट? श्योर। No one stays immediately below Salman's flat, who stays just below Harish, a lawyer. The pilot stays 2 floors above the writer. The top floor is number 7 and the ground floor is number 0. तो आपको कुछ डेटा दिया है, कोशिश करो उसको अरेंज करने की। मैं पोल शुरू करता हूं और आपको थोड़ा और टाइम दूंगा।
Just a second. तब तक आप वो देख लो। नॉट गेटिंग मधुरा, ऐसे कैसे हो गया? कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है। चलो ट्राई करो, फिर मैं तो एक्सप्लेन करूंगा। ही ऑफ कोर्स विल सॉल्व द कंप्लीट केस लेट गाइस, डोंट वरी, वी आर गोइंग टू सॉल्व इट कंप्लीटली, बट फर्स्ट आई वांट यू टू ट्राई। एंड द सेम थिंग यू शुड बी डूइंग व्हेन यू प्रैक्टिस द क्वेश्चन ऑल्सो, ट्राई टू फर्स्ट सॉल्व इट बाई योर ओन रादर देन यू नो डायरेक्टली लुकिंग एट द आंसर। यस सुमन, यस ऑफ कोर्स आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन दैट। कुछ तो डेटा अरेंज कर सकते हो ना, एकाध क्वेश्चन तो सही हो सकता है ना। चेक करो, अभी इसके लिए मैं कम समय देता हूं क्योंकि इसके बाद हम सॉल्व करेंगे इसको। Sure. So, yeah, let's look at the question now. Let's see how to fill the data. Everyone,
यहाँ पे फ्लोर नंबर मैंने कर दिए, जो बेसिक इंफॉर्मेशन हमें दी है, अलीशा इज अ सिंगर एंड यू नो लेट्स रीड इट वन बाय वन. आपको यहाँ पे दिया हुआ है कि नो वन पॉलिटिशियन स्टेज ऑन द ग्राउंड फ्लोर, कहीं पे तो लिखा है. सो या अलीशा इज अ सिंगर लिव्स ऑन फोर्थ फ्लोर, द एक्टर स्टेज फोर्थ फ्लोर अबव विराट. ओके, अ स्पोर्ट्समैन. सो विराट इज अ स्पोर्ट्समैन एंड एक्टर स्टेज फोर्थ फ्लोर अबव विराट. ओके, सो विराट अगर सपोज थर्ड फ्लोर है तो एक्टर शुड बी सेवेंथ फ्लोर और समथिंग लाइक दैट. करेक्ट, दिस इज व्हाट दे आर सेइंग. एंड सचिन स्टेज थ्री फ्लोर बिलो रतन. सो रतन अगर फिफ्थ फ्लोर पे है तो सचिन कौन सा होगा? सेकेंड फ्लोर पे होगा. यू आर अग्री विद दिस? तो जो हमें डेटा यहाँ पे मिल रहा है, मतलब जो हमें यहाँ पे फिट नहीं हो सकता, वी कैन जस्ट नोट इट डाउन असाइड. The lawyer and the politicians are separated by maximum number of floors. ठीक है, तो lawyer यहाँ पे हो सकता है, politician यहाँ पे, या फिर vice versa. But somewhere it must be mentioned कि politician के नीचे कोई नहीं है, ऐसा कुछ लिखा होगा. So we'll come to know कि lawyer should be on the top floor. But still, let's look at further. So Twinkle also leads the management committee of the building. No one stays immediately below Salman's flat, who stays just below Harish, a lawyer. So, इससे मुझे पता चला हरीश कैन नॉट बी ओवर हियर, सो पॉलिटिशियन हैज टू बी ओवर हियर. ठीक है, नाउ वंस अगेन, नो वन स्टेज इमीडिएटली बिलो सलमान फ्लैट, हु स्टेज जस्ट बिलो हरीश. ठीक है, तो हरीश इज अ लॉयर एंड सलमान यहाँ पे है. अब अज्यूम मत कर लेना कि सलमान मतलब सलमान खान की बात कर रहे हैं, राइट? तो हमने अभी सलमान यहाँ पे लिख लिया है. द पायलट स्टेज टू फ्लोर. अच्छा, सलमान के नीचे कोई नहीं रहता है, इसके नीचे कोई नहीं रहता है. क्यों नहीं रहता है आपको पता होगा, ठीक है ना? द पायलट स्टेज टू फ्लोर अबव द राइटर. अब यहां पे मैं राइटर को कहां पे ले लूं? ठीक है, टू फ्लोर अबव द राइटर. सो अगर मैं पायलट को यहां पे लेता हूं तो राइटर यहां पे आ सकता है. दैट्स द ओनली वे. डू यू एग्री विद दिस? दूसरा कोई जगह बचेगा ही नहीं. आपने यहां लिया तो फिर यहां पे आएगा, यहां लिया तो यहां आएगा, एंड सो ऑन सो फोर्थ. द टॉप फ्लोर इज नंबर 7 एंड सो ऑन सो फोर्थ. तो अभी मुझे कैसे पता चलेगा कौन कहां पे रहता है? तो वापस हम एक बार देखते हैं कि एक्टर एंड स्पोर्ट्स पर्सन के बीच में चार फ्लोर का गैप है. तो अगर हम यहाँ पे एक्टर लेते हैं एंड विराट को अगर यहां ले लिया सेकंड फ्लोर पे स्पोर्ट्स पर्सन, तो कैन आई सी ये चार फ्लोर का गैप हो जाएगा. नाउ दिस इज करेक्ट. रतन ओके पायलट स्टेज अबव राइटर. ओ हाँ सॉरी, ये हमने गलत कर लिया. यहां पे राइटर आ जाएगा एंड पायलट यहां पे आ जाएगा. एब्सोल्युटली करेक्ट. ठीक है, अबव था एंड ये विराट मिल गया. रतन एंड सचिन, गाइज अभी कैसे कर सकते हैं? सो रतन इज थ्री फ्लोर अबव सचिन, है ना? तो कहां पे ले सकते हैं रतन एंड सचिन को? तो कहने से सचिन यहां पे आएगा, तभी रतन यहां पे आ जाएगा. और एक कौन बचा है? सो या ट्विंकल, ट्विंकल इज लेफ्ट. तो ट्विंकल राइटर भी है और सोसाइटी की मैनेजमेंट कमेटी में भी है. सो दिस इज योर कंप्लीट टेबल. क्या ये सबको समझ में आया? नाउ हाउ वी कंप्लीटेड दिस टेबल गाइस, दैट्स इट. सो लेट्स सी हाउ टू नाउ आंसर द क्वेश्चन. सो फर्स्ट क्वेश्चन, हु इज द पायलट? ऑफ कोर्स पायलट यहां पे कौन है? रतन. रतन इज द पायलट, राइट? देन हु अमंग द फॉलोइंग पेयर्स हैव एज मेनी सोल्ड फ्लैट्स बिटवीन देम एज इन बिटवीन रतन एंड हरीश? सो गाइस, रतन और हरीश के बीच में कितने सोल्ड फ्लैट्स है? ठीक है, रतन एंड हरीश के बीच में एक एंड दो ही सोल्ड फ्लैट्स है. ये तो वैकेंट फ्लैट है, सो दो ही सोल्ड फ्लैट्स है, राइट? तो और किसके बीच में दो सोल्ड फ्लैट्स है? तो यहां पे आप कह सकते हो रतन एंड हरीश के बीच में जितने उतने ही रतन एंड सचिन के बीच में. कैन यू सी, रतन एंड सचिन के बीच में भी दो ही है. तो इट हैज टू बी दिस वन, रतन एंड सचिन. सिमिलरली नंबर ऑफ रेसिडेंट्स अबव अलीशास फ्लैट इज सेम एज नंबर ऑफ रेसिडेंट्स बिलो हुज फ्लैट. ठीक है ना, तो यहां पे भी आपका आंसर क्या आ जाएगा? विराट आ जाएगा. करेक्ट everyone. So once you have completed the table, I don't think it was challenging to finish the remaining part.
Now, once again, just to remind you, today 6 p.m. session and then 9:30 p.m. session. So please attend it. Right. Now let's take up a small family tree based question. ये पार्ट हटा दो, just start it. Yeah. LOD 1. वो previous one was LOD 2. It was LOD 2. So family consists of 6 members. Who is the brother of R? P, Q, R, X, Y, Z. Q is son of R, but R is not mother of Q. So iska matlab kya hua? Guys, R is father of Q. R is father of Q. P and R are married couples. Theek hai? So P and R are married couples. Y is the brother of R. X is daughter of P. So X is daughter of P. Y is brother of R. Z is brother of P. Z is brother of P. Right? So who is in brother-in-law of R? Very simple. R ka brother-in-law kaun ho gaya? Z. Easy family tree question hai. How many female members are there in the family? How many female members are there in the family? There are 2 female members. Are you sure? Huh? कैसे कह सकते हो? Q is son and X is daughter. Correct. There are only 2. So 2. And how is Q related to X? Guys, Q X का क्या हो जाएगा? Brother. So बहुत ही आसान है. Brother. It's very easy. ठीक है? ऐसे question भी कर लेने चाहिए, थोड़ा confidence boost हो जाता है ना? How is Y related to P? So Y P का क्या हो जाएगा? Y to P, again brother-in-law. क्या कहेंगे उसको? Bro-in-law. है ना? Right. चलो. So guys, let's take a nice caselet. ठीक है? एक नया caselet लेते हैं. And this is going to be a good caselet. मतलब simple calculation-based caselet है. तो गो थ्रू द डेटा, फिर मैं पोल शुरू करता हूं. So the table below is pertaining to the expense incurred by a travel enthusiast from Mumbai in his last 5 trips classified into different categories. Study the table and answer the following. ठीक है, तो airfare जब वो मनाली गया था, तो airfare, local transport, food, beverage and so on, all the expenses are in rupees 1000. ऐसे मत समझना वो सस्ते में जाके आया, अच्छा खासा खर्चा किया था उसने. हाँ, so let me create the poll. Hmm.
ज्यादातर लोगों ने ग्रीस किया जबकि आंसर इज अंडमान. कैसे? लुक एट द क्वेश्चन. ड्यूरिंग विच ट्रिप वॉज हिज एक्सपेंडिचर ऑन फूड एंड बेवरेजेस, ठीक है, एक्सप्रेस इज अ परसेंटेज ऑफ टोटल एक्सपेंडिचर ड्यूरिंग दैट ट्रिप द हाइएस्ट. अगर मैं अंडमान का देखता हूं, दो ही एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं, बाकी सबका आप कर सकते हो. तो वॉट वॉज द अंडमान का टोटल एक्सपेंडिचर कितना था? अंडमान का टोटल एक्सपेंडिचर कितना था? 11 प्लस 4 15 प्लस 5 20 प्लस 12 32. उसमें से फूड एंड बेवरेज का कितना था? 5 रुपीज. तो ये कितना आ जाएगा? क्लोज टू 16% आ जाएगा कि नहीं? यू ऑल अग्री विद दिस? क्लोज टू 16% आएगा, थोड़ा सा 16 से कम ही आएगा, 15.7 आ जाएगा. ठीक है, अब ग्रीस के लिए हम करते हैं, तो ग्रीस के लिए उसका टोटल एक्सपेंस कितना हुआ था वो देखो. 110, 134, 154, 160. 160 में से 24, ये कितना हो गया दोस्तों? ये कितना हो गया आपका? राइट, दिस इज गोइंग टू बी 15%, प्रिसाइजली 15%, क्योंकि 10% 16 प्लस 5% इज 8, तो इट इज 15%. तो डेफिनेटली ये आपका परसेंटेज ज्यादा आएगा. राइट, क्या ये समझा सबको? तो तुक्के उक्के मत मारो, थोड़ा सोच के किया करो. राइट, चलो अभी अलर्ट होके करना, और दो क्वेश्चन है, आप अभी भी जीत सकते हो. लेट्स सी. आराम से करो, अपना टाइम लो, 2 सेकंड में कौन कह रहा है आंसर मार्क करो. करेक्ट, चलो लेट्स अंडरस्टैंड द लोकल ट्रैवल एक्सपेंडिचर फॉर ऑल द डेस्टिनेशंस. लोकल ट्रैवल मतलब लोकल ट्रांसपोर्ट इज व्हाट परसेंट, हाउ मच परसेंट ऑफ हिज टोटल एक्सपेंडिचर इन अंडमान ट्रिप. सो अंडमान ट्रिप में हमने उसका एक्सपेंडिचर दिखा था कितना था? 32. सो ये 32 है, और ये अगर हम ऐड करेंगे तो भी कितना आएगा? 32. सो ऑफकोर्स 100%, वेरी सिंपल. राइट, यस, लेट्स ट्राई फॉर दिस टाइम. ऐसे क्वेश्चन तो गलत होने ही नहीं चाहिए.
So, guys, answer will be 22%. If the airfares are excluded, then the total expenditure incurred in the Greece trip is how much percent less than all the other trips together? ठीक है, अगर airfare exclude कर दिया तो Greece trip का expenditure कितना हो जाएगा? 60. Do you agree with this? टोटल हमारा 160 था, एयरफेयर एक्सक्लूड किया तो 60 हो जाएगा. सो इट्स इज हाउ मच परसेंट लेस देन ऑल अदर ट्रिप्स टुगेदर. तो बाकी सारे ट्रिप का जब अगर हम टोटल करेंगे तो वो वैल्यू से ये वैल्यू कितना आ रहा है वो हमें निकालना है, राइट? सो गाइस, यहां पे बाकी सारे ट्रिप का टोटल करेंगे तो कितना आएगा? सो फर्स्ट ट्रिप का 33, then 28, that is 61, then 32, that is 93, then 28.5, that is 122, correct? ठीक है ना? Right. हाँ, but just a second. तो ये हमारा 121 के आसपास कुछ आएगा ना, बट उसमें से हमें एयरफेयर एक्सक्लूड करना है, राइट? तो ये हमें एक्सक्लूड कर देना है. तो कितना आ जाएगा ये? 20, 31, 44 और कम कर दो तो ये आपका हो जाएगा 77, करेक्ट? और 76. तो गाइस, ये 60 इज हाउ मच लेस देन 77? तो 77 माइनस 60 डिवाइड बाई 77 इंटू 100 करेंगे ना, राइट? तो ये कितना आएगा आपका? 17 बाय, नहीं, समथिंग इज रॉन्ग, कुछ तो गलत है. नहीं, 22 नहीं आएगा ना फिर आपका. अगर 77 माइनस 60 डिवाइड बाई 77 इंटू 100 करेंगे तो ये 17 अपॉन 77 आएगा. तो 11.7 सा तो नहीं होगा, ज्यादा ही आएगा. एक बार चेक करो तो, व्हाट इज द टोटल एक्सपेंडिचर गाइस? व्हाट इज द टोटल एक्सपेंडिचर विदाउट एयरफेयर? कितना आ रहा है? सो दिस इज 19 एंड 1.5, 20.5. आर यू श्योर? इलेवन सेवेंस आ, अच्छा, हाँ हाँ, ओ या करेक्ट करेक्ट करेक्ट, आ जाएगा ना, ठीक है, 22% अप्रोक्सीमेटली आ जाएगा, राइट? या सो दैट्स इट गाइस, एज फार एज टुडे सेशन इज कंसर्न. Don't forget to like the session and keep attending session. Now we'll meet at 6 p.m. once again for numbers. ठीक है? उसके अलावा अगर आप 2021 के लिए prepare कर रहे हो या 22 के लिए prepare कर रहे हो, meet me at 9:30 p.m. also tonight. ठीक है? And mock test marathon चल रहा है, so you can also enroll. You know what code to use. Participate in combat also. And once again, this is my schedule. रिमाइंडर्स आज करने वाले हैं, एब्सोल्युटली बेसिक से रिमाइंडर करने वाले हैं, तो जरूर से वो अटेंड कर लेना. आप स्नैप के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, सीमैट के लिए कर रहे हो, तो भी ये जेनेसिस बैच आपको हेल्पफुल हो गए 4 and 6 PM के. मैंने ये ग्रुप लिंक पिन किया हुआ है, तो जल्दी से ज्वाइन कर लेना. एंड फ्रॉम ह्योर यू कैन गेट कुनिका. मैंने ग्रुप ये देखो ना, चैट में पिन किया हुआ है लिंक, ठीक है? तो गाइज, यहाँ से आप मेरे सारे लेक्चर्स देख सकते हो. ये दो लिंक अच्छे से नोट कर लेना, सिंपल है टू नोट. That's it, guys. Bye-bye and take care.